हेलो दोस्तों, मैं बहुत जल्दी ये सब वूफर का इंक्लोज़र पूरा करने वाला हूँ। उसके बाद पेंटिंग आदि सब करा फिनिश करके मैं पूरा ये वीडियो बनाऊँगा। इस तरह से ये अभी बनाने का है। ये उसका पीछे का लुक है। इस तरह से बहुत बड़ा इंक्लोज़र है और ये कार के लिए है। कार में इस तरह से ये फिट हो जाएगा और इसमें ये इन्फिनिटी कापा का सब वूफर इसके अंदर लगेगा। इस तरह से ये सारा है। ये इसके अंदर की सारी पाइपें हैं लगाई हुई और ये 36 हर्ट्ज पर ओरिजिनल मेजरमेंट से ये बनाया हुआ है। ऐसे भी उसको लगा सकते हैं, बहुत अच्छा बनेगा। ये सब वूफर इसके अंदर फिट हो जाएगा। बहुत हैवी और बहुत बड़ा ये सब वूफर है। हेलो दोस्तों, ये मैंने सब वूफर का इंक्लोज़र अभी बना के तैयार कर दिया है। दिखने में तो बहुत अच्छा दिखता है और पूरा मेजरमेंट से उसको बनाया है और ये रियली कार में रखने के लिए है। और उसमें ये 12 इंच का इन्फिनिटी कापा का सब वूफर फिट किया है, जिसका 500 वाट RMS है, जो 12 इंच का है। और ये पूरा मेजरमेंट लेके मैंने बनाया है, जो मैं आपको दिखाता हूँ। ये पूरा मेजरमेंट देख के मैंने बनाया है, जिसका मैंने उसको इस तरह से कार के ट्रंक में सेट कर देने का है। ये कार के ट्रंक के लिए स्पेशली ये बनाया हुआ है। उसका मेजरमेंट मैंने कार के ट्रंक में जो फिट करते हैं उसी की तरह से उसका मेजरमेंट दिया है। और यहाँ उसमें एक लंबचौरस होल करना पड़ता है जो 11 इंच डीप होता है और यहाँ से 4 इंच पौला होता है। ऐसे उसको करना पड़ता है, लेकिन मुझे वो नहीं करना था। मुझे पाइप लगाना था, क्योंकि मुझे घर में यूज़ करना है, कार में यूज़ नहीं करना। तो जो कार का सब वूफर आता है तो उसमें ऐसे स्क्वायर होल होता है, जिसका वाइड 4 इंच होता है और उसका इनसाइड 10 से 11 इंच का होता है। और ये 32 हर्ट्ज से 36 हर्ट्ज तक ये सब वूफर काम करेगा। तो ये इस तरह का है। और जो मैंने जो मेजरमेंट लिया वो प्रोफेशनल जो लोग सब वूफर का बॉक्स बनाते हैं USA में, जो बेचते हैं, उसी के मेजरमेंट से मैंने कॉपी करके ये बनाया है। हेलो दोस्तों, ये सब वूफर बन के तैयार हो गया है। सब वूफर का इंक्लोज़र बन के तैयार हो गया है और उसका साउंड टेस्ट मैं आपको करके दिखाऊंगा। ये रियली कार के लिए है, होम थिएटर और घर में यूज़ करने के लिए नहीं है। क्योंकि मैंने जो पूरा मेजरमेंट लिया था वो कार के इंक्लोज़र से एग्जैक्टली मेजरमेंट लिया था, जो मैं जिसका पूरा ड्राइंग में आपको बता देता हूँ, तो आप स्क्रीनशॉट लेके चेक कर सकते हैं। ये उसका वाइड है, ये उसका डीप है, 18 इंच डीप है, 24 इंच उसका लेंथ है, 15 इंच उसका वाइड है। और जो पोर्ट है ये 4 इंच है और पोर्ट का लेंथ है और 10 इंच का है। इस तरह से ये कार में रखना है और ये उसका पूरा मेजरमेंट है, जो मैं आपको दिखा रहा हूँ। एग्जैक्टली वही मेजरमेंट से मैंने बनाया है। साउंड एम्पलीफायर पर इतना अच्छा तो नहीं आता, लेकिन कार के एम्पलीफायर पर अच्छा साउंड आएगा। तो
आप अगर बनाना चाहें ऐसा कुछ तो इस तरह से ये मेजरमेंट से आप बना सकते हैं। तो मैं अभी उसका साउंड टेस्ट करके आपको बता दूंगा, क्योंकि जब पहले वीडियो में मैंने बनाया था खुली एयर में बहुत अच्छा मूविंग कर रहा था। अभी इंक्लोजर में रखा है तो उसका मूविंग थोड़ा कम हो गया है। ये इसका मूविंग कैसा है। दोस्तों इस तरह से उसका साउंड टेस्ट था। कार के एम्पलीफायर से उससे भी ज़्यादा अच्छा बजेगा, क्योंकि ये पूरा डिजाइन कार के एम्पलीफायर के लिए और स्पेशली ये इन्फिनिटी कापा के लिए स्पेशल डिजाइन किया हुआ ये सब वूफर का इंक्लोजर है। तो ये वीडियो कैसा लगा आप कमेंट में कुछ लिखना, क्योंकि होम थिएटर के लिए ये इन्फिनिटी कापा का स्पीकर होम थिएटर के लिए नहीं है, स्पेशली कार के लिए है। और इसका 500 RMS उसका पावर है और 1200 उसका पिक पावर है। सो थैंक यू फॉर वॉचिंग माय वीडियो।